डियर फ्रेंड, ये गाड़ी जो है ना अभी मिसिंग कर रही है। अभी इसे चेक करते हैं। गाड़ी को थोड़ा सा एक्सीलरेट करो। गाड़ी जो है ना फर्स्ट आरपीएम जो है ना फर्स्ट एक्सीलरेट सही नहीं होती, मतलब कि शुरू में जो इसको रेस देते हैं ना वो सही नहीं लेती। ज़रा आप चेक कीजिए, दोबारा दें। ठीक है, दें दोबारा रेस। ठीक है, गाड़ी जो है ना रेस सही नहीं ले रही, पूरा इंजन वाइब्रेशन करने लग जाता है। बस बस, ये कोयल जो है ना करंट नहीं दे रही। ठीक है, अभी इसको जैसे निकालूंगा इंजन वाइब्रेशन करेगा। ठीक है, ये कोयल सही वर्क कर रही है। ये जो इसकी कोयल है ना, कोयल ही ख़राब है। ठीक है, ये कोयल ख़राब है जिसकी वजह से जो गाड़ी है ना मिसिंग कर रही है।